सो है गाइस, स्वागत है आपका एक और मोटो ब्लॉग में। आज होने वाला है कुछ नेक्स्ट लेवल, क्योंकि मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ अपने एनएस में एक्राफॉर्क एग्जॉस्ट। जी हाँ, सो गाइस पहुंच चुके हम लोग तो अपनी शॉप पे, एंड हमारा एग्जॉस्ट और हमारा इवेंट बाइक हमारे सामने है, जो कि भाई हमने। सो है गाइस, स्वागत है आपका एक और मोटो ब्लॉग में। आज होने वाला है कुछ नेक्स्ट लेवल, क्योंकि मैं इंस्टॉल करने जा रहा हूँ अपने एनएस में एक्राफॉर्क एग्जॉस्ट। जी हाँ, आज बाइक का साउंड सीन पूरा चेक होने वाला है। तो चलो बिना किसी देरी के आप वर्कशॉप पे चलते हैं। तो दोस्तों, जैसे कि आप लोगों को पता ही होगा, NS200 एक ऑलरेडी पावरफुल स्ट्रीट बाइक है, लेकिन एक परफॉर्मेंस एग्जॉस्ट एक्राफॉबिक लगा के उसका लेवल ही अलग हो जाता है। बस लेवल बढ़ने वाला है और थ्रॉटल रिस्पॉन्स शार्प फील होगा। सो गाइस पहुंच चुके हम लोग तो अपनी शॉप पे, एंड हमारा एग्जॉस्ट और हमारा बैंड पाइप हमारे सामने है, जो कि भाई हमने बैंड पाइप अपना ऑर्डर पे मंगाया है एंड एग्जॉस्ट हमने शॉप से खरीदा है। तो दोस्तों, फटाक से मैकेनिक भाई के पास हम लोग चलते हैं एंड अपने स्टॉक एग्जॉस्ट को निकाल के इसमें एक्राफॉबिक का एग्जॉस्ट फिट करते हैं। ओके गाइस, तो सबसे पहले हम करेंगे कोल्ड स्टार्ट। कोल्ड स्टार्ट में आपको साउंड सुनाएंगे एंड देन तो भाई सच बात बताऊं तो थ्रॉटल रिस्पॉन्स भी हमारा बहुत तगड़ा आया भाई। और जब रैप कर रहे हैं ना भाई, लिटरली घूसपा मारे यार। ये एग्जॉस्ट साउंड नहीं फील भी देता है। तो दोस्तों, ये थी मेरी एक्राफॉर्क एग्जॉस्ट इंस्टॉलेशन जर्नी। अगर आप भी NS200 को लेकर एक सीरियस लुक और साउंड देना चाहते हो तो ये मोड वर्थ है भाई। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक करें, कमेंट में बताएं आपको एग्जॉस्ट कैसा लगा है और इसकी साउंड कैसी लगी, और चैनल को सब्सक्राइब करें ऐसे ही मोटो ब्लॉग के लिए। मिलते हैं अगले ब्लॉग में, तब तक के लिए बी सेफ राइड and be happy.